पवन सिंह के चुनाव चिन्ह पे बड़ा धमाका। नमस्कार दोस्तों, मैं धनंजय कुमार, इसी के बारे में हम बातचीत करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, और जो लोग मेरे चैनल को भी तो सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर भोजपुरी का हर खबर सबसे पहले आता है। तो दोस्तों, जैसे ही लोगों को पता चला कि भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह लोकसभा का चुनाव लड़ने वाले हैं, वैसे ही तमाम छोटे कलाकार लोग पवन सिंह के ऊपर गाना गाया। जैसे में शिल्पी राज, विजय चौहान, अरविंद अकेला, रूपकल्लू, यानी सभी लोगों ने पवन सिंह के ऊपर गाना गाया। लेकिन सबसे अच्छा मुझे जो गाना लगा, विजय चौहान का गाना लगा, जो कि आप लोग स्क्रीन में देख सकते हैं, यही वाला गाना है। और इस गाने पे बहुत ही कम व्यूज पे बहुत ही अच्छा लाइक्स मिला है, यानी 5 लाख व्यूज पे 46,000 लाइक मिला है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। गाने का नाम है पवन निर्दलीय बाड़े। गाने को बहुत ही मधुर आवाज में विजय चौहान ने गाया है, लग तो ऐसा रहा है कि पवन सिंह गाने को गाए हैं। लेकिन आप सभी को बता देना चाहता हूँ, भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह के चुनाव चिन्ह पे भी अब गाना आना शुरू हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे छोटे छोटे सिंगर लोग पवन सिंह के चुनाव चिन्ह पे गाना गाना शुरू कर दिए हैं, और बड़े बड़े सिंगर लोग का भी गाना आ रहा है। जैसे मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, शशि लाल यादव का भी कल आ रहा है, और भाई अंकुश राजा का गाना आज आप सभी के बीच आ रहा है 3 बजे। जिस गाने का नाम है कैंची निशान बाटे, आज इस गाने को रिलीज किया जाएगा शाम 3 बजे, यानी कुछ ही देर में इस गाने को रिलीज कर दिया जाएगा अंकुश राजा ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल पे। गाने को लिखे हैं प्रिंस प्रियदर्शी, गाने में संगीत दिए हैं प्रियांशु सिंह। अब बात रही पवन सिंह की आवाज में चुनाव चिन्ह पे गाना आएगा या नहीं आएगा, तो दोस्तों आप सभी को बताना चाहता हूँ, पवन सिंह की आवाज में चुनाव चिन्ह पे गाना नहीं आएगा, क्योंकि पवन सिंह के पास टाइम नहीं बचा हुआ है। बाकी आज आप लोग 3 बजे गाने को सुनना, अंकुश राजा ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल पे आ रहा है चुनावी चिन्ह पे गाना। वीडियो पसंद आया तो ज्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।